भाई, तुम मुझे फ्रिज में रखकर भूल जाते हो और जब याद आती है तो कहते हो ये थोड़ा सॉफ्ट लग रहा है। मैं सिर्फ सैलेड के लिए नहीं हूँ, मैं तुम्हारी बिरयानी का असली हीरो हूँ, लेकिन तुम मुझे कटिंग बोर्ड पे ही खत्म कर देते हो। अगर मैं बोल सकता तो कहता, भाई मुझे प्यार से यूज कर, वरना मैं भी अगले दिन मुशी हो जाता हूँ। अगर तुमने भी टमाटर को कभी इग्नोर किया है, कमेंट में मुझे बताओ और लाइक करो और सब्सक्राइब करना मत भूलना।